वेलकम टू एसएससी अड्डा 246। और देखिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक न्यूज़ लेकर आया हूँ। इस न्यूज़ में हम बात करेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक टाइपिंग टेस्ट की डेट आउट हुई है। तो देख लियो किस एग्ज़ाम की है। यहाँ पर देखिए केवीएस एलडीसी, जो केवीएस का एलडीसी का एग्ज़ाम हुआ था, यूडीसी टाइपिंग टेस्ट, उसकी डेट आउट हो चुकी है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया जाएगा, आप लोग वहाँ से पूरी डिटेल को पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि कब कब आप लोगों की डेट फिक्स हुई है। तो जो केवीसी एलडीसी का जो इंग्लिश का है, उसकी 13 नवंबर, रिपोर्टिंग टाइम 3 बजे। उसके बाद देखिए जो केवीएस एलडीसी हिंदी है, उसका भी 13 नवंबर, रिपोर्टिंग टाइम 3 बजे ही है। उसके बाद देखिए केवीएस यूडीसी, वो भी 13 नवंबर, उसकी रिपोर्टिंग टाइम 11 बजे है। उसके बाद देखिए केवीएस फाइनेंस ऑफिसर, उसकी भी 13 नवंबर, और वो 3 बजे पीएम पर है। उसके बाद देखिए केवीएस असिस्टेंट, वो भी 13 नवंबर, 7 बजे है। स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड, एमएस ऑफिस इंटरनेट एमसीक्यू, तो ये 14 नवंबर को है, और ये 7 बजे है सुबह। उसके बाद देखिए यहाँ पर केवीएस स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड इंग्लिश की, उसके भी 14 नवंबर को है, और ये 10 बजे है। उसके बाद देखिए केवीएस स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड हिंदी, ये भी 14 नवंबर को है, और ये 2:30 पर है, 2:30 पर। ठीक है दोस्तों। यहाँ पर अभी ये सिलेबस की ये सिलेबस है दोस्तों। तो यहाँ पर आप लोग सिलेबस भी देख सकते हैं। जो केवीएस एलडीसी है इंग्लिश वाला, उसमें एमसीक्यू, एमएस यानी कि एमएस ऑफिस इंटरनेट टाइपिंग टेस्ट इंग्लिश में पूछा जाएगा, और जो हिंदी वाला है उसमें भी टाइपिंग टेस्ट हिंदी में होगी, और एमसीक्यू पूछा जाएगा, और एमएस ऑफिस इंटरनेट होगा। उसके बाद देखिए जो ये आप लोगों को और भी दे रखे हैं, आप लोग सभी को रीड कर सकते हैं। मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, तो आप लोग वहाँ जाकर अपनी सारी डिटेल्स पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर केवीएस एलडीसी यूडीसी का टाइपिंग टेस्ट की डेट आउट हो चुकी है। तो 13 नवंबर और 14 नवंबर को आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट है, और आप लोग टाइपिंग अच्छे से करिए। और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, जो टाइपिंग टेस्ट पास कर लेगा। थैंक यू दोस्तों।